आयुर्वेदिक चाय के लिए हमें चाहिए अदरक, लौंग, इलायची और तुलसी के कुछ पत्ते। यहाँ हमें दूध को गर्म कर लेना है। जैसे ही दूध गर्म हो जाता है हम उसमें डालेंगे पिसा हुआ अदरक, लौंग, इलायची और तुलसी के कुछ पत्ते। सब कुछ डालने के बाद हम उसमें डालेंगे चाय पत्ती। फिर हम उसको 1 या 2 मिनट के लिए पका लेंगे। फिर हम उसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून शुगर and let it boil for 2 to 3 minutes and now it's ready to serve. Thank you.